हेलो फ्रेंड्स, आप सबको मेरी चैनल पर स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दे। आज मैं आप लोगों से कुछ हेल्थ रिलेटेड होम रेमेडी के बारे में बात करूंगी। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कैसे आप बिना मेडिसिन के आप होम रेमेडी से ही 2 दिन में ही सर्दी, जुकाम, गले में दर्द और सो थ्रोट से कैसे छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए आपको एक काढ़ा प्रस्तुत करना पड़ेगा। इसके लिए जो इंग्रेडिएंट यूज होते हैं ये वो आप सबके घरों में आसानी से मिल जाएगा। इसके इंग्रेडिएंट्स है अदरक यानी कि जिंजर, काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर और तुलसी। ये सब तो पहले हम बात करते हैं इसकी इंग्रेडिएंट्स की बेनिफिट्स के बारे में, फिर बात करेंगे इसकी काढ़ा कैसे प्रस्तुत करते हैं। पहला इंग्रेडिएंट्स है अदरक यानी कि जिंजर। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट है जो इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। अदरक मुस्सेल पेन से भी राहत दिलाता है। अदरक में जो एक्टिविटी इंग्रेडिएंट्स है वो इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करता है, जैसे कि गले में इन्फेक्शन और सो थ्रोट। यह पोषक तत्वों और बायोएक्टिव यौगिकों से भरा हुआ है जो आपके शरीर और मस्तिष्क के लिए शक्तिशाली लाभ हैं। इसका उपयोग पाचन में मदद करने, मतली को कम करने और फ्लू और सामान्य सर्दी से लड़ने में मदद करने के लिए किया गया है। अब बात करते हैं इसकी दूसरी इंग्रेडिएंट के बारे में। काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर। इसमें एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा अधिक होती है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी भी होती है। एंटीबैक्टीरियल और एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज है जो हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनने में मदद करता है। फ्री रेडिकल अस्थिर अणु होते हैं जो आपकी कोशिकाओं को नुकसान पहुंचा सकते हैं। कुछ मुक्त कण स्वाभाविक रूप से बनाए जाते हैं, जैसे कि जब आप व्यायाम करते हैं और भोजन को पचाते हैं। हालांकि प्रदूषण, सिगरेट के धुएं और सूरज की किरणों जैसी चीजों के संपर्क में आने से अत्यधिक फ्री रेडिकल बन सकते हैं। फ्री रेडिकल्स क्षति से स्वास्थ्य संबंधी बड़ी समस्याएं हो सकती हैं, जैसे कि सूजन, समय से पहले बूढ़ा, हृदय रोग और कुछ कैंसर से जुड़ा हुआ है। काली मिर्च में शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए गए हैं जो ये सब से लड़ने में मदद करता है। काली मिर्च भी विटामिन सी से समृद्ध होती है जो स्वाभाविक रूप से इम्यूनिटी को बूस्ट करती है और एक उत्कृष्ट एंटीबायोटिक के रूप में काम करती है। काली मिर्च को सीने में जमाव को कम करने और नाक से मैल हटाने के लिए भी जाना जाता है। तुलसी इसकी 3 RD और मेन इंग्रेडिएंट है। तुलसी एक बेस्ट आयुर्वेदिक मेडिसिन है वायरल इन्फेक्शन के लिए। ये रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनती है। आयुर्वेद दवाओं और जड़ी बूटियों से भरा हुआ है जो इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने में मदद करता है, एक खांसी और सर्दी को ठीक करने में मदद करता है। यह एंटीऑक्सीडेंट में समृद्ध है जो तनाव और मधुमेह, उच्च रक्तचाप और इसी तरह की स्थितियों को कम करने में मदद करता है। तुलसी में लिनोलिक एसिड होता है जो त्वचा के लिए बेहद फायदेमंद है। तुलसी के पत्तों में वाष्पशील और निश्चित तेल होते हैं जो एलर्जी, संक्रमण और रोगजनकों से लड़ने में मदद कर सकते हैं। तुलसी सांस और कफ से लेकर ब्रोंकाइटिस और अस्थमा तक की कुछ खास बीमारियों को रोकने में मदद करती है। इसमें इम्यूनोमॉड्यूलेटरी जो इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करता है, एंटीट्यूसिव जो खांसी से राहत देने में मदद करता है, और एक्सपेक्टोरेंट जो को बाहर निकालने में मदद करता है। इसमें न केवल एंटीसेप्टिक और एनॉल्जेसिक गुण होते हैं जो सूखी खांसी सहित कई समस्याओं को ठीक करने में मदद करते हैं, बल्कि तुलसी का उपयोग करने से एलर्जी, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा और अन्य फेफड़ों के रोगों से छुटकारा मिलता है। अब बात करते हैं इसकी काढ़ा प्रस्तुत करने के बारे में। काढ़ा प्रस्तुत करने के लिए आपको 7 या 10 तुलसी का पत्ता चाहिए और अदरक एंड काली मिर्च 5 या 7। इन सब इंग्रेडिएंट्स म को मिलाकर 2 कप पानी में बॉईल करें। जब पानी 1 कप हो जाए तो उसे थोड़ा ठंडा करके पिए। सुबह और शाम इस काढ़ा को पिए। ऐसे करने से आपकी सो थ्रोट पेन, कॉफ, कोल्ड बस 2 दिन में ही गायब हो जाएगा। ये मेरी खुद की एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। आप सबको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज सब्सक्राइब।